हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ होममेड काढ़ा शेयर कर रही हूँ जो कि कोल्ड और कफ में काफ़ी हेल्प करता है। उसके लिए आपको चाहिए एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च, थोड़ा सा किसा हुआ अदरक, 2-3 पत्ते तुलसी के और थोड़ी सी दालचीनी पाउडर और थोड़ी सी सौंफ पिसी हुई। इसको आप 2 गिलास पानी में, उबलते हुए पानी में डालेंगे। उसके थोड़े समय बाद थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। गुड़ थोड़ा सा पुराना हो तो अच्छा रहेगा। और जब ये 2 गिलास का 1 गिलास रह जाएगा तो इसे आप पी सकते हो। गरम गरम पिएंगे तो इससे कोल्ड और कफ में काफ़ी रिलीफ मिलेगी। थैंक यू।